बस रहने दो। देखिए गिर गया मंदिर दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं वीडियो में यहाँ से मूर्ति को हटाया जा रहा है और दूसरा मंदिर में ले जाया जाएगा। उसके लिए जेसीबी का तैयारी है और मंदिर को तोड़ा जाएगा दोस्तों। आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे, मंदिर को तोड़ा जाएगा। मंदिर को दिखाने का हम कोशिश करेंगे, ठीक है। यही मंदिर है दोस्तों, इस मंदिर को तोड़ा जाएगा। अभी मशीन से मशीन आया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और मूर्ति को ले जाया जा रहा है दोस्तों। इस मंदिर को तोड़ करके नया मंदिर बनाया जाएगा। बस रहने दो। ड्राइवर कहाँ? है वजह से उठा करके ऊपर वजह से ऊपर पेड़ा कनिया से ही पट्टी कर देंगे। इधर ऐसे इस साइड। तो हमारा काम शुरू होने जा रहा है दोस्तों। आप लोग देख रहे होंगे, मंदिर को गिराया जाएगा। देखिए यही मंदिर है दोस्तों, इसी को गिराया जाएगा। अरे अरे पैवा मार उधर के पीछे के। हाँ पैवा ले बस। पॉकेट बाटो। रुक, बैकएट मोर। इधर जाओ। हाँ जो ठीक है जो। बस वजह से। देखिए गिर गया मंदिर दोस्तों।